आज हम सबने मिलकर होली तो मनाई लेकिन एक दूसरे को जब जमकर रंग लगाया तो अब होली के बाद रंग छुडाने की टेंशन है। कई बार पक्की रंग लग जाती है पर इसकीन से छुडाने में काफी मशक्कत होती है। होली के बाद अगर आप खुद को रंग छुडाने की मशक्कत से बचाना चाहते हैं तो कुछ टिप्स लेकर आज हम आपके सामनी आए हैं और आपको बताएंगी कि आखिरा आप आसानी से कैसे रंग छुडा पाएं। दही और नीम्बू लगाने से रंग बेहदी आसान तरीके से छुट जाता है। होली का रंग जल्दी से निकालनी के लिए इसकीन ड्राय होनी चाहिए। इसमें नमी बरकरार रखने के लिए एक कटोरी में दो टेबल स्पून दही, नीम्बू की चार से पांच बूंदे डालकर मिक्स कर लेजे। तयार मिश्रन को प्रभावित जगहों पर लगाएं। 10-15 मिनट के बाद छोड़ दें। उसके बाद इसे ताज पानी से धोलें। दही और निम्बू में एंटी ओक्सिडेंट गुन होने से रंग को लाइट करने में मदद करता है। दूसरे टिप्स के बाद करें तो चावल का आटा और दही का इस्तमाल करें। चावल का आटा नेचुरल स्क्रबर का काम करता है। ऐसे में चावल का आटा आपके डेड स्क्रीन को साफ करने के लिए इस्तमाल किया जाता है। चावल को दरदरा पीस कर उसमें शहद डालिए और उसके बाद उस मिश्रन को इस्तमाल में लाईए इसके इस्तमाल से आपकी त्वचा में जो रंग लगी है उस रंग को छुडाने के ये बहुत ज़ादा काम आता है अगर आगे बाद के जाए तो हम आपको बता दें कि कई और भी टिप्स है जो हम आपको यहाँ पर बताएंगे और आप इस टिप्स का इस्तमाल करके आपके चेहरे पर लगे रंग आसानी से छुडा पाएंगे चावल को दरदरा पीस कर उसमें शहद मिला लें इसके बाद इसे उप्टन की तरह शरीप पर मल कर लगाएं रंग खेलनी के बाद नहाते वक्त इस दही सित पचा को साफ करें आपकी स्कीन पर चड़ा रंग तेजी से साफ होगा और इसकीन में ड्राइनेस भी नहीं आएगी वहीं दही से आपकी स्कीन भी अच्छी हो जाएगी खोली के त्योहार पर रंग खेलनी से पहले ही दूद दही बेसन को मिलाकर उप्टन तयार कर लीजे नहाते समय एक बार पानी और साबुन से रंग उतादने के बाद इस उप्टन को पूरे शरीर पर लगाकर स्क्रब करें इसके अलावा अलुवीरा जल को हर स्कीन प्रॉब्लम में रामबान माना जाता है ऐसे में आपको रंग छुडाने के लिए नहाते समय अलुवीरा जल लगा लेना चाहिए और उसके बाद हलके गुलगुले पानी में इसे धोलें ऐसा करने से स्कीन और बालों की जड़ों में क्यामिकल रंगों के कारण होने वाली खुजली और जलन में राहत मिलती है बेशन में गुलाब जल और दूद मिलाकर एक मास्क तयार करें और उसे स्कीन पर लगाएं पांच मिनट के बाद हलके सावन से अपना चहरा धोलें इससे आपके चहरे का रंग उतर जाएगा अगर आपके त्वचा पर जादा गहरा रंग लग गया है तो दो चम्मज जिंक ऑक्साइड और दो चम्मज अरंडी का तेल मिलाकर लेप तयार करें इससे चहरे पर लगाएं अब स्पंज से हलके हाथों से रगड कर चहरा धोलें और 20-25 मिनट बाद सावन लगा कर चहरा धोलें आपके त्वचा पर लगा रंग उतर जाएगा इसके अलावा कई और भी टिप से होली खेलने के बाद नहाने से पहले बेसन में दूद्या दही जैतून का तेल और गुलाव जल मिलाकर पेश्ट बनाएं और अपनी त्वचा पर लगाएं पांच से दस मिनट बाद चहरे और स्कीन को हलके हाथों से धोई इससे भी कलर उतरता है चहरे और स्कीन का कलर उतारने के लिए भीगोई हुए आमचूर का चुर्ण भी लगा सकते हैं इससे भी कलर तुरंत हट जाएगा लेकिन जब आप आमचूर के चूरन का इस्तेमाल करते हैं तो पांच मिनट से ज़्यादा ना लगाएं अनिता तवचा रूखी हो जाएगी और इससे आपको बेहर दिजादा परिशानी का सामना करना पड़ेगा ये लो मुव मिठा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुड़निया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माबाबुजी क्या बोलेंगे? इसलिए मैं एक और मिठाई का डबबाला है अबने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर, आलिशान जिंदगी और अत्यादुनिक सुविधाओं के सग अड़े अब क्यों मूमीठा करवा रही हो? क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे है घर वापसी की खुशी पुर्णिया में e-homes panorama के संग e-homes panorama luxurious, lifestyle redefined